अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सुलमान फ़िरोज़, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर जी। आज के इस वीडियो में मैं आपको मिलवाने वाला हूँ अलमास हफ़ीज़ साहब से। ये हमारे पुराने पेशेंट हैं। ये तकरीबन 5 के महीने बाद हमारे पास आए हैं। तो सबसे पहले जब ये आए थे, इनकी कंप्लाइंस थी लोअर बैक पेन रेडिएटिंग टू लेफ़्ट लेग। अब इन्हें पेन भी नहीं है, टांग भी बिल्कुल ठीक है। लेकिन आज ये 5 मंथ बाद आए हैं ताकि इन्होंने जनरल वेलनेस के चेकअप के लिए आए हैं। इनको थोड़ा-सा कमर में अकड़ाव, थोड़ा-सा टांग के अंदर अकड़ाव महसूस हो रहा था। तो ज़रा इन्हें चेक करते हैं और एडजस्ट करते हैं। अब हमारे कमर में अकड़ाव है और टांगों में किस जगह पे खिंचाव हुआ है? इस जगह ये काफ में और दोनों में आ रहा है कि एक में आ रहा है? दोनों। अच्छा, अब पहले जब आप पहले आए थे आपकी लेफ्ट साइड जी और अब आपकी लेफ्ट साइड ठीक है, लेकिन राइट साइड में खिंचाव हुआ है। हाँ, थोड़ा अच्छा हुआ है। और ये पिछले 4 महीने आपने एक्सरसाइज कोई नहीं की, छोड़ दी। अब आप हमारे पास 4 महीने बाद आए हैं। जी दर्द नहीं होनी चाहिए। जी जी अब दोबारा जिम शुरू करें, बड़ी ज़रूरी है। आपको तो अच्छे वाले 6 पैक्स आ गए थे। लंबा सांस मारना। ऐसे ऐसे नेक का इशू काफी सही है। नेक का काफी सही है पहले। हाँ, नेक काफ़ी बेहतर है। सीधा लेटेंगे। वो नहीं है ब्रेक की, ठीक है। मुझे थोड़ी सी वो लग रही है वेट वेट सी। या वर्जिश ना छोड़ दे। जी ये खिंचाव वाली जो फीलिंग है ना, अभी मसला कोई नहीं है वैसे। नहीं मसला आपकी कोई हाँ, लेकिन खिंचाव वाली फीलिंग खत्म हो जानी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। है ना, इसकी वजह से ज्यादा इसको मुझे लगता है ज्यादा यूज ये होती थी बर्डन वगैरह की। हाँ, जब इसमें दर्द थी अपोजिट को आप यूज करते थे। हाँ जी पूरी ताकत से दोनों घुटने आपस में जोड़ने। फिर थोड़ा सा पुश करेंगे मेरी तरफ। हल्का सा करें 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 करें। ठीक है। फिर करें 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 करें। ठीक है। फिर ठीक है। ये हम डीप टिश्यूज को एक्टिवेट कर रहे हैं। ठीक है। फिर ठीक है। इसको ऐसे को धक्का देंगे हमें टांग को। ठीक
से फिर से लास्ट। ये करने से नीचे बात बैठ शुरू होगी है। हाँ, आप थोड़े से नीचे हो जाएंगे, मेरी तरफ कर करते हैं। इसके बाद नहीं छोड़ना, इसके बाद नहीं छोड़ना वर्जिश ये हमने पिछली दफा भी कहा था। हाथ से पकड़ लेंगे, देखो किसी हाथ से लंबा सांस बाहर, ठीक है। ऑपोजिट साइड, लंबा सांस बाहर, ठीक है। सीधा नीचे, जुबान दांतों में ना, दांत तोड़ेगा इसमें, पेट में ना ऐसे लेके रहेंगे। चेहरा बिल्कुल बिल्कुल बैठे के आराम से। सीधा सीधा जी जनाब, जवान होने के लिए जो हो गया जवान हो गए।